अबे यार ये क्या, यहाँ पर टूटा फूटा बेकार सा सुपरमैन का मूर्ति किसने बना दिया? मुझे तो लगता है उस गोलू के बच्चे का काम है, वो हमेशा बच्चों को डराता रहता है। चलो मैं इस बेकार से मूर्ति को हटाकर एक सुंदर सा हल्क बना देता हूँ, जिसे देखकर बच्चे लोग बहुत खुश हो जाएंगे। दोस्तों आपको भी हल्क पसंद है तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर आपको भी कुछ बनवाना होगा तो कमेंट में बता देना। चलो मैं इसका 6 पैक भी बना देता हूँ ताकि बच्चों को देखने में और भी ज्यादा अच्छा लगे। चलो फाइनली अपना ये मिट्टी से तो बना दिया, अब इसको पेंट कर देता हूँ। तो मैंने बना दिया, आप लोग वीडियो को लाइक कर दो।